मेरे करीम आका ने फरमाया किसी मुसलमान भाई का राज तलाश मत किया करो, किसी का ऐब तलाश मत किया करो। अगर किसी मुसलमान भाई का राज तुम्हें मिल भी जाए, किसी का ऐब तुम्हें मिल भी जाए, तो उसे फैलाया ना करो, दुनिया वालों को बताया ना करो कि इस भाई के अंदर ये ऐब है, इसके ये राज हैं। किसी बुजुर्ग से पूछा गया कि अक्लमंदों और बेवकूफ़ों में क्या फ़र्क है, तो उस बुजुर्ग ने बड़ी खूबसूरत सी बात की। उसने कहा जो अक्लमंद होते हैं वो अपने ऐबों को खुद देखते हैं और बेवकूफ़ों का ऐब दुनिया ही देखती है।